भीषण धूप से तपते रेगिस्तान में एक प्यासा तोता अपने छोटे बेटे के साथ उड़ रहा था। दोनों की चोंच सूख चुकी थी और गर्म हवा उन्हें जला रही थी। बेटा रोते हुए बोला, पापा, पानी, पानी। तोते ने हिम्मत नहीं हारी। वह अपने पंख फैलाकर बेटे को छाया देता और आगे उड़ता। उसे दूर एक छोटी सी चमक दिखाई दी। वह तेजी से नीचे गया और देखा, रेत के बीच एक छोटा पानी का गड्ढा था। तोते ने खुशी से बेटे को आवाज दी। दोनों ने साथ मिलकर पानी पिया और फिर आसमान की ओर उड़ते हुए सीखा कि हिम्मत कभी नहीं हारनी चाहिए।